क्या हुआ शहरान, खांसी हो रही है? बस आपको एक कटोरी लेनी है। एक कटोरी पे 2 चम्मच गेहूं का आटा लेना है, जो बहुत ही आसानी से आपके घर में मिल जाएगा। उसके साथ आपको लेना है शहद। शहद भी आसानी से घर पे मिल जाता है, हर किसी के घर पे होता है। शहद ले लीजिए। दोनों को अच्छे से आपको मिक्स करना है और एक थिक कंसिस्टेंसी बना लेनी है उसकी, ताकि आपको चिपकाने में, ताकि आपको उसको यूज़ करने में आसानी हो जाए। बहुत ही इजी है, आसान है, घर में दोनों चीज़ें अवेलेबल होती है। ज़रूर ट्राई करिएगा। मौसम इतनी तेज़ी से बदल रहा है तो ये बहुत ज़रूरी है। एक रैपिंग पेपर ले लीजिएगा, जो आपको मार्केट पे बहुत आसानी से मिल जाएगा। रैपिंग पेपर बिल्कुल पतली सी पन्नी की तरह होता है, ये बहुत आसान है। आप एक बार ट्राई करिए। इसको आप रैपिंग पेपर को थोड़ा सा कट कर लीजिए, इसी तरह के आपको आसानी हो जाए उसको आटे को कवर करने के लिए। बस कट करके ले लीजिए और अपने बच्चे को, बच्चा बूढ़ा हर कोई यूज़ कर सकता है ये चीज़। 1.5 साल के ऊपर का कोई भी इंसान ये चीज़ यूज़ कर सकता है, खांसी के लिए स्पेशली। बस आपको छाती के ऊपर लगाना है अच्छे से गाढ़ा पेस्ट। याद रहे कि ये गले या पेट तक नहीं लेकर जाना है, ये सिर्फ छाती के ऊपर हल्का सा लगाना है। अच्छा सा गाढ़ा सा पेस्ट लगा लीजिए, बिल्कुल पैक की तरह लगा लीजिए। ये बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब शहद आपकी बॉडी को गर्म करता है, छाती को गर्म रखता है। पहले के लोग कहते थे कि जब खांसी हो तो सेकना चाहिए छाती पे, तो ये वही चीज़ हो जाती है, एक बहुत ही आसान घरेलू नुस्खा। तो और अच्छे से आटा लगा लेने के बाद आपको उसके ऊपर रैपिंग पेपर चिपकाना है। अच्छे से रैपिंग पेपर को उस पर चिपका लेना है, चारों तरफ से अच्छे से कवर कर लेना है उसको। अगर ज़्यादा हो जाए तो आप फोल्ड कर लीजिए, लेकिन दूसरी बॉडी पर मत चिपकाइए, साइड वाली उसी को अच्छे से चिपका लीजिए। उसको फोल्ड करके चिपका लीजिए। अच्छे से कवर हो जाने के बाद आप उसको रात भर बच्चे को उसी पर रात भर बच्चे को सोने दीजिए। लगा हुआ रहना चाहिए रात भर वो, ताकि उसको खांसी ना हो, उसकी छाती को गर्माहट मिलती रहे। आप एक बार ट्राई करिए, बहुत आसान तरीका है ये। बस आपको ये करना है, सुबह जब आप उसको निकालोगे तो एक हल्का सा कॉटन का कपड़ा लेना है आपको। मलमल का कपड़ा हो, कॉटन की दस्ती हो, जो भी हो। गर्म पानी लीजिए, नीम गर्म पानी में कॉटन को डिप करिए, अच्छे से उसे निचोड़ लीजिए ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। और इसे रैपिंग पेपर जो आपने चिपकाया था उसको निकालने के बाद उस नीम गर्म दस्ती से अच्छे से छाती को साफ़ कर लीजिए, ताकि कोई भी आटा चिपका हुआ ना रह जाए उसके ऊपर। याद रहे, गर्म पानी लेना है, ठंडा पानी बिल्कुल यूज़ मत करिएगा। और वैसे भी सर्दी का मौसम है, पीने के लिए भी ठंडा पानी यूज़ मत करिए। पीने के लिए भी सिर्फ़ और सिर्फ गर्म पानी का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह सेहत होगी। बस ये बहुत ही आसान सा तरीका था, आसान सा नुस्खा था, बिना कोई टेंशन, बिना कोई ज़्यादा खर्चे के, बिना कोई दवाई के। बस ये लगा लीजिए और सेहतियाबी पाइए। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।